कववा और कबूतर एक दिन जंगल में कववा उड़ते जा रहा था जब उसने एक सफेद कबूतर को देखा वाह! कितनी खुबसूरत कबूतर है! इतनी गोरी! कववा कबूतर का पीछा करने लगा है! तुम कितनी सुन्दर हो! कितनी सुन्दर हो कैसे? तुमसे मतलब? और मेरा पीछा क्यों कर रहे हो? चले जाओ! और पीछे नहीं आना! कबूतर ने इतना कठोर जवाब दिया तो कववा उसके बारे में सोचता ही रहा ये इतनी खमंडी है क्योंकि ये इतनी सुन्दर है ना मैं क्यों नहीं कबूतर की तरह गोरा हूँ? मुझे कबूतर की तरह किसी भी हालत में बनना पड़ेगा! ऐसा सोचते कववा उड़ गया जब उसकी पुडारी दोस्त कोयल उसके पास आई हेई दोस्त! क्या हुआ? तुम इतने खोई हुए क्यों हो? और मुझसे बात भी नहीं कर रहे हो मेरी दोस्त! मुझे कबूतर की तरह गोरा बनना है मैं बस यही सोच रहा हूँ कि मैं ये कैसे करू? अब तुम ही मेरी मदद कर दो! इतना क्यों सोच रहे हो? बस किसी भी नदी में जाओ और स्नान करो और तुम गोरे बन जाओगे! कोयल की सला लेकर कववे ने नदी में स्नान किया पर उसका रंग वैसे का वैसा ही रहा बार बार पानी में अपने आपको डुबोया ठंडा पानी ना बरदाश किये कववा आखिरकार पानी से बाहर निकल गया अगले दिन वग कोयल से मिलने गया मैंने जैसा तुमने कहा वैसे किया पर कोई फायदा नहीं हुआ इतनी बार मैंने पानी में अपने आपको डुबाया और ठंड बरदाश ना कर पाके मैं बाहर ही निकल गया ओ तो तुम गोरे नहीं हुए हा कोयल फिर से सोचने लगी ठीक है इस बार तुम कोई आटे के कार खाने पर जाओ और अपने आपको सफेद मैदा में डुबोना फिर शायद गोरी हो जाओगे कोवे ने ध्यान से कोयल की बात मानी और उड़ चला आटे के कार खाने की खोज में आखिरकार उसको एक आटे का दुकान मिल गया पर दुकान का मालिक वही पर था मुझे मालिक के निकलने तक का इंतजार करना पड़ेगा और फिर आटे में कोद कर अपने आपको गोरा बना लूँगा ऐसा सोचते हुए कवा पास वाले पेड़ के उपर बेड़ गया इसी दौरान दुकान का मालिक भोजन करने थोड़ी देर के लिए दुकान से निकल गया तुरंत कवा गया और अपने आपको आटे की बोरी में डुबोया वहां से उड़ते ही सारा आटा धीरे धीरे उसके शरीर से जड़ गया कवा मजबूरन फिर से कोयल से मिलने गया मैंने अब ये भी कर लिया पस सारा आटा उड़ते समय जड़ गया ओ इससे भी तुम गोरे नहीं हुए ठीक है ठीक है आँ क्यों ना तुम रंग की दुकान ढूंडो और अपने आपको सफेद रंग में दुबाना इससे तुम भक्का गोरे बन जाओगे बेचारा कवा फिर से अब रंगों की दुकान की खोज में उड़ चला उसको अंत में सफेद रंग मिल गया और खुश होकर अपने आपको रंग में डुबो दिया ऐसा करते ही वो पूरा सफेद हो गया खुशी से जूम कर कवा अपनी दोस्त कोयल के पास चला गया मेरी दोस्त क्या तुमने मुझे पहचाना मैं हूँ जैसा तुमने कहा मैंने वैसा ही किया और देखो मैं अब गोरा बन गया हूँ मैं बहुत ही खुश हूँ कि मैं भी अब कबूतर की तरह सफेद बन गया अब कवा अपने आपको कबूतर को दिखाना चाहता था एई देखो मैं तुमसे भी ज्यादा गोरा बन गया हूँ तो मुझे क्या है अगर तुम मुझसे भी खुबसूरत क्यों ना बन जाओ ज्यादा सुन्दर बन गया हूँ ऐसा बोलकर कवा वहां से उड़ गया जैसे जैसे दिन बीटते गए सफेद रंग अब धीरे धीरे मिटने लगा कवा अब कुछ अजीब सा लगने लगा वो ना कवा जैसा था ना कबूतर जैसा बाकी के सारे पक्षी उसको अजीब तरीके से देखने लगे जब कवा ने अपनी परचाई पानी में देखा तो उसको बहुत बुरा लगा मैंने कबूतर जैसा बना चाहा और खुद ही एक मजाग बन किरे गया मैं ना कवा जैसा हूँ ना कबूतर जैसा और मेरे किसी दोस्ट ने भी मुझे रोकने की कोशिश भी नहीं की अंत में कवा को अपने किये पर पच्चतावा होने लगा